शुगर के मरीज जो सबसे बड़ी गलती करते हैं कि वो आम के इस्तेमाल में परहेज नहीं करते वो ज़्यादा आम खाते हैं गर्मियों में जिसकी वजह से उनकी शुगर बढ़ जाती है क्या शुगर के मरीजों को आम खाना भी चाहिए कि नहीं खाना चाहिए अगर खाना चाहिए तो कब खाना चाहिए और कितनी अमाउंट में खाना चाहिए इस वीडियो में हम तफसी से बात करेंगे और सादा अल्फाज में आपको बताने की कोशिश करेंगे कि जो आम है ये आप खा सकते हैं कि नहीं खा सकते अगर आप शुगर के मरीज हैं वालेकुम जी उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे अल्लाह के हिफो अमान में होंगे देखिये आम पे हमने तफसील से बात करनी है आज कि शुगर के मरीज आम कब खा सकते हैं कितना खाना चाहिए और इसके लिए लिमिट्स क्या हैं चूंकि गर्मियों में फलों का बादशाह आम आता है और इसमें गजाइत बहुत होती है यानी वाइटामिन इसमें बहुत ज्यादा पाए जाते हैं फाइबर्स कॉन्टेंट इसके बहुत हाई होते हैं और ये मोस्ट रिकमेंड यही किया जाता है कि आप जितना आम खाएंगे उतना आपके लिए बेहतर है लेकिन उससे पहले हम दो चीजों को बहुत इंपॉर्टेंट और बड़े गौर से देखते हैं डायबिटीज के केस में पहली ग्लाइसमिक इंडेक्स दूसरी ग्लाइसमिक लोड पिछली वीडियो में हम तफसी से इसके बारे में डिस्कशन कर चुके हैं आप उसको लाजमी देख लेते दे। लेकिन फिर भी हम जरा सरसरी सी निगाह डाल लेते हैं ग्लाइसमिक इंडेक्स बेसिकली उसको कहा जाता है जब भी हम फूड खाते हैं हमारी पेट में जाके वो शुगर में कन्वर्ट हो जाती है वो शुगर ब्लड में कितनी तेजी से ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाती है इसे ग्लाइसमिक इंडेक्स बोलते हैं और उस फूड ने कितनी ब्लड शुगर बढ़ाई इसे ग्लाइसमिक लोड बोलते हैं ये सादा अल्फाज में मैंने आपको ग्लाइसमिक इंडेक्स और ग्लाइसमिक लोड की डेफिनेशन बता दी अब जिस फूड का ग्लाइसमिक इंडेक्स 55 से कम है तो वो नॉर्मल रेंज मानी जाती है ग्लाइसमिक इंडेक्स की और अगर 10 से कम है वैल्यू या 10 है ग्लाइसमिक लोड की तो वो नॉर्मल रेंज मानी जाती है ग्लाइसमिक लोड की चूंकि आज हमारा टॉपिक मैंगो है आम पे तफसील से बात करनी है देखिए आम का जो ग्लाइसमिक इंडेक्स होता है वो 56 होता है यानी ये नॉर्मल नहीं है बल्कि मॉडरेट रेंज में आता है ग्लाइसमिक इंडेक्स ऑफ मैंगो इसमें एक बात याद रखिएगा कि जो भी फ्रूट आप ले रहे हैं अगर वो पका हुआ तो है तो उसका इंडेक्स ज्यादा होगा अगर वो कच्चा फल है तो उसका ग्लाइसमिक इंडेक्स कम होगा अब चूंकि मैंगो का ग्लाइसमिक इंडेक्स 56 है लेकिन इसका ग्लाइसमिक लोड 10 होता है 10 को नॉर्मल माना जाता है ये याद रखिएगा ये जो 10 है ये 100 ग्राम मैंगो के लिए है अब चूंकि इसका इंडेक्स थोड़ा सा ज्यादा है जो कि मॉडरेट रेंज में आता है तो इसके लिए आप जब भी मैंगो का इंतखाब करने लगे तो आपने कोशिश करनी है कि आपने थोड़ा सा कच्चा आम लेना है क्योंकि उसका ग्लाइसिमिक इंडेक्स कम होगा अब मैंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है आपसे कि जो ग्लासमिक लोड है मैंगो का वो टेन होता है ये टेन जो है ये हंड्रेड ग्राम के लिए होता है अब जो ही आप हंड्रेड ग्राम से ज्यादा क्वांटिटी इनटेक करेंगे आम ज्यादा खाएंगे तो इसका मतलब आपकी जो शुगर है वो बढ़ेगी अब हंड्रेड ग्राम तो बहुत कम क्वांटिटी होती है ऑलमोस्ट हाफ कप या हाफ से थोड़ा सा ज्यादा बन जाता है आम की क्वांटिटी अब आपने करना क्या है कि अगर आप क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो हम एक मेथड यूज करते हैं जिसमें हम मैंगो को क्रीम में मिक्स करते हैं वो क्रीम जो बाजार से मिल जाती है मिल्क पैक क्रीम जो भी उसका ग्लाइसमिक लोड वन होता है अब चूंकि हम क्वांटिटी बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो हम मैंगो को काटते हैं और क्रीम में मिक्स करके 100 ग्राम क्रीम में अगर हम मिक्स करें तो टोटल जो ग्लाइसमिक लोड बनेगा वो 11 होगा जो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नॉर्मल के ही जिमरे में आता है इसका मतलब अगर आप 100 ग्राम डेली का मैंगो खाते हैं तो आपकी शुगर पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा आपकी शुगर नॉर्मल होगी और आपको कोई भी रिस्क फेस नहीं करना पड़ेगा कि आपकी जो शुगर है वो बढ़ जाएगी तो आप दूसरी टेक्निक भी यूज कर सकते हैं जिसमें मैंने कहा कि क्रीम के साथ आप मिला के आम को खा सकते हैं और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कि आप मिल्क शेक नहीं पी सकते आम का जो कि डायबिटीज के, के केस में बहुत अवॉइड किया गया है क्योंकि मिल्क शेक में जो शुगर लेवल है वो बढ़ जाता है तो इसलिए आप मिल्क शेक नहीं ले सकते आप 100 ग्राम से अगर कम मैंगो इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए ठीक होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज